आज खोली हमने बजाज की पल्सर BS6 मॉडल है। इसमें फॉल्ट क्या है मैं आपको बताऊंगा। अस्सलाम वालेकुम, मैं रियाजुद्दीन शैफी स्टार ऑटोमोबाइल से। इसमें फॉल्ट कोड था P0301, सिलेंडर 1 मिस फायर डिडक्शन करंट। तो इसमें मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर हमने क्या किया है। सारा इसका ये खोल लिया, साइड वाइड खोल लिए हैं, आपने चेक कर लिया, इंजेक्टर भी चेक कर लिया है। और इसमें मैं आपको दिखाता हूँ, ये इसकी टंकी है, टंकी के अंदर फ्यूल मोटर भी चेक कर ली। उसके बाद भी इसमें कुछ नहीं मिला। फ्यूल मोटर के अंदर जो प्रेशर होता है, दरअसल में फ्यूल मोटर के अंदर आप प्रेशर चेक करेंगे तो अगर हम, ये मीटर है हमारे पास है, इस मीटर से हमने चेक किया था, ये रहा। अभी भी देखिए इसके अंदर से पेट्रोल भी गिर रहा है। इसमें आप जब इसको चेक करेंगे तो फ्यूल मोटर के अंदर गेज में क्या आएगा कि लगभग लगभग समझ लो 40 तो आएगा ही आएगा, 40 PSI के राउंड। 40 PSI से अगर 35 PSI है तो भी चलेगा, और अगर 30 है तो फिर गाड़ी थोड़ा सा दब के चलेगी, मिसिंग करेगी ये मोटरसाइकिल। और इसमें जो सिलेंडर 1 मिस फायर का जो फॉल्ट आ रहा था करंट में, वो भी इग्निशन कोयल में मैं आपको दिखाता हूँ क्या है। मैंने